जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज काफ़ी अर्से बाद वीडियो बना रहा हूँ, अपनी लॉफ्ट की अपडेट देने के लिए बनाई है वीडियो। ये जी माशाल्लाह इस टाइम 9 पेड्स रह गए हैं, तो बाकी बीमारी की नज़र हो गए परिंदे, काफ़ी ज़्यादा लॉस हो गए। 9 पेड़ वो लगे हैं और कुछ 6-7 पीस ले रहा है। नुकसान काफ़ी हो गया, मगर जो अल्लाह ताला को मंजूर, इंशाल्लाह फिर से मेहनत करते हैं, तो फिर से स्टैंड देते हैं, फिर से पिंजरा बनाते हैं। ये पेड़ रह गए 9। रैंडम सी वीडियो बना रहा हूँ, मैं चले भाई को अपने दोस्तों को अपडेट दें, इंशाल्लाह फिर बन जाएंगे। मेरे तो